काली खांसी के क्या लक्षण होते हैं? उत्तर जानने से पहले अगर हमारी वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। उत्तर है काली खांसी के कई लक्षण होते हैं। जैसे अगर खांसी 2 से 3 हफ्ते से ज्यादा रहे, खांसी के साथ खून आना, सांस लेने में दिक्कत होना, बिना किसी कारण वजन कम होना, गाढ़ा बलगम आना, उल्टी आना, थकान आदि होते हैं।